नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि आपके नवादा डिस्ट्रिक्ट में कार्यपालक सहायक से जुड़े एक इंपॉर्टेंट नोटिस निकाली गई है। और उस इंपॉर्टेंट नोटिस में यह बताया गया कि आपके रिटर्न एग्जाम का मार्क पब्लिश कर दिया गया है और नेक्स्ट एग्जाम में आपका टाइपिंग टेस्ट एग्जाम होने वाला है। और टाइपिंग टेस्ट एग्जाम से जुड़ी यहाँ कुछ महत्वपूर्ण बातें बताई गई हैं। चलिए जानते हैं वो महत्वपूर्ण बातें क्या हैं। जैसे कि आप जान पा रहे हैं, नंबर 1 पर दिया गया है, इस परीक्षा में केवल वही अभ्यर्थी। सबसे पहले यहाँ ऊपर हेडिंग की बात कर लेते हैं। नवादा जिले में कार्यपालक सहायक के नियोजन हेतु ली जाने वाली कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट व्यवहारिक परीक्षा के संबंध में महत्वपूर्ण बातें, यानी कि जो आपका टाइपिंग टेस्ट होगा नेक्स्ट एग्जाम में आपका कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। और नंबर पे यहाँ पर दिया गया है कि इस परीक्षा में केवल वही अभ्यर्थी सम्मिलित हो सकते हैं जो दिनांक 10/11/2018 और 11/11/2018 यानी 10 नवंबर और 11 नवंबर को जो आपका रिटर्न एग्जाम हुआ था और जो लोग रिटर्न एग्जाम में प्रेजेंट थे और जो निम्नानुसार अंक प्राप्त किए हैं, यानी जो लोग 0 अंक प्राप्त किए हैं उनको शायद यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट के लिए मौका ना दिया जाए। बाकी यहाँ पर सबको मौका मिलने वाला टाइपिंग टेस्ट एग्जाम के लिए। सभी विद्यार्थी यहाँ पर शामिल होंगे जो कि रिटर्न एग्जाम में शामिल हुए थे। अब यहाँ पे बात करते हैं आपकी कैटेगरी के अनुसार। यहाँ पर आपका कट ऑफ निकाला गया है, जैसे कि अनारक्षित है, अनारक्षित का 23 दिया गया है, आरक्षित महिला का 19 दिया गया है। इस तरह से आप लोग अपने अपने कैटेगरी का कट ऑफ चेक कर सकते हैं। और उसके बाद आगे बात करते हैं, दूसरे पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर दूसरे नंबर पर दिया गया कि अभ्यर्थियों का काउंसलिंग साथ टाइपिंग टेस्ट व्यवहारिक परीक्षा संचालन नवादा के DRDA समकक्ष के आहूत करते हुए निम्न रूपेण कार्यक्रम निर्धारित किया जाएगा। यहाँ पर दिया गया है कि जो आपका काउंसलिंग होगा और साथ टाइपिंग, यानी आपकी काउंसलिंग भी होगी और साथ में टाइपिंग टेस्ट का एग्जाम होगा, एक ही साथ होगा। और दोनों का एड्रेस क्या है दोस्तों, यहाँ पर देख पा रहे हैं DRDA, आपके नवादा डिस्ट्रिक्ट के DRDA में ही काउंसलिंग की जाएगी और टाइपिंग टेस्ट किया जाएगा, टाइपिंग टेस्ट का एग्जाम लिया जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर आपकी टाइपिंग टेस्ट की डेट निकाली गई है। तो 3/12/2018 यानी 3 दिसंबर से आपका टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट है। और पहले दिन टाइपिंग टेस्ट में किस कैटेगरी कैंडिडेट यहाँ पर शामिल होंगे, जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर दिया गया अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जनजाति महिला, पिछड़ा वर्ग की महिला। और यहाँ पर उनकी संख्या दी गई है, टोटल कितने कैंडिडेट किस कैटेगरी के बैठने वाले हैं। इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। फिर आपका जो टाइपिंग एग्जाम होगा नेक्स्ट में 4/12/2018 यानी 4 दिसंबर को होगा, फिर 6 दिसंबर को होगा। और यहाँ पर उनकी कैटेगरी दी गई है, किस कैटेगरी कैंडिडेट किस डेट को शामिल होंगे। फिर यहाँ पर 7 को होगा, उसके बाद फिर लास्ट में 9/12/2018 यानी जो आपका लास्ट में टाइपिंग टेस्ट एग्जाम होने वाला है 9 तारीख को होगा, 9 दिसंबर को होगा। और लास्ट में यहाँ पर अनारक्षित के लोग होंगे और 334 कैंडिडेट लास्ट एग्जाम में शामिल होंगे टाइपिंग टेस्ट के। और यहाँ पर आपके टोटल अभ्यर्थियों की संख्या दे दी गई है, 1659 कैंडिडेट टोटल शामिल होने वाले हैं यहाँ के टाइपिंग टेस्ट एग्जाम में नवादा डिस्ट्रिक्ट के कार्यपालक सहायक जॉब के लिए। अब तीसरे नंबर पर बात करते हैं दोस्तों। तीसरे नंबर पर यहाँ पर दिया गया टाइपिंग टेस्ट 8 बजे पूर्वाह्न से प्रारंभ होगा। जो आपका टाइपिंग टेस्ट एग्जाम लिया जाएगा 8 बजे से स्टार्ट हो जाएगा। सभी अभ्यर्थियों को ऑनलाइन आवेदन पत्र में वर्णित कागजातों की मूल प्रति एवं सिट छाया प्रति लेकर उपस्थित होंगे। यहाँ पर दिया गया जो आप लोग ऑनलाइन आवेदन किए थे, ऑनलाइन आवेदन में जो भी आपने मार्कशीट लगाई थी या 10th की 12th की कोई भी आपने योग्यता प्रमाण पत्र जो भी लगाया था उसकी मूल प्रति और डुप्लीकेट कॉपी दोनों लेके जाना है साथ में। जो ऑनलाइन आवेदन का प्रिंट फॉर्म था आप उसको भी ले लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर दिया गया है कि आरक्षित कोटि के अभ्यर्थियों को जाति प्रमाण पत्र के मूल प्रति के साथ जाना है, यानी कि जो SC ST कैटेगरी OBC कैटेगरी के लोग हैं जिनका कास्ट सर्टिफिकेट बनता है वो लोग साथ में आप लोग कास्ट सर्टिफिकेट लेके जाएंगे और साथ में उसकी मूल प्रति कॉपी और ओरिजिनल कॉपी और डुप्लीकेट कॉपी दोनों लेके जाना है आपको कास्ट सर्टिफिकेट का। और चौथे नंबर पर बात करते हैं, यहाँ पर दिया गया है कि आपका जो हिंदी टाइपिंग टेस्ट का एग्जाम होगा 25 अंक का होगा और अंग्रेजी टाइपिंग टेस्ट का एग्जाम 25 अंकों का होगा। टोटल आपका टाइपिंग टेस्ट का एग्जाम यहाँ पर 50 अंकों का चलने वाला है, यानी आपका टाइपिंग टेस्ट का एग्जाम 50 अंकों का होगा टोटल। और सर्वप्रथम अभ्यर्थी का काउंसलिंग किया जाएगा। सबसे पहले जैसे कि आपको भी हमने ऊपर बताया कि आपका काउंसलिंग और टाइपिंग टेस्ट दोनों साथ में होगा। तो सबसे पहले क्या होगा कि आपकी काउंसलिंग की जाएगी, उसके बाद आपका टाइपिंग टेस्ट एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा। और टाइपिंग टेस्ट का न्यूनतम 25 अंक है। यहाँ पर दिया गया है कि न्यूनतम से न्यूनतम आपको 25 अंक लाना है टाइपिंग टेस्ट एग्जाम में। जो लोग 25 अंक लाएंगे उनको पास कर दिया जाएगा। बट यहाँ पर दोस्तों ये भी दे दिया गया है कि आपको 25 अंक से ऊपर जो 25 अंक से अधिक मार्क्स लाते हैं उनकी मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। यहाँ पर तो आपकी कोशिश यही रहेगी कि आप अच्छे से अच्छे मार्क लाएं, 30+ लाएं, तभी आपका नाम आने वाला है मेरिट लिस्ट में। अब बात करते हैं छठे नंबर पर दिया गया, पाँचवें नंबर पर दिया गया है इंपॉर्टेंट नोटिस है, आप जरूर पढ़िएगा। टाइपिंग टेस्ट व्यवहारिक परीक्षा में प्राप्त अंक के आधार पर ही मेगा सूची तैयार की जाएगी, यानी जो आपका रिटर्न एग्जाम होगा दक्षता जांच लिखित परीक्षा में प्राप्त अंकों को सम्मिलित नहीं किया जाएगा। जो आपका रिटर्न एग्जाम हुआ उसके मार्क को आप भूल जाइए, रिटर्न एग्जाम के नंबर को भूल जाइए,
केवल जो आपका टाइपिंग टेस्ट एग्जाम होगा, टाइपिंग टेस्ट में जो भी आप नंबर पाएंगे उसी पर आपकी मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। तो आपको केवल टाइपिंग टेस्ट एग्जाम पर फोकस करना है और अच्छे से अच्छे मार्क लाना है। रिटर्न एग्जाम को आप भूल जाइए। तो आप लोग अभ्यास करना स्टार्ट कर दीजिए। आशा है दोस्तों हमारी बातें आपको समझ में आ गई है। अगर कुछ भी बातें आपको समझ में नहीं आती, कोई भी कंफ्यूजन है, आप कमेंट कीजिए, रिप्लाई करने की हम जरूर कोशिश करेंगे। और इस पीडीएफ के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। जो लोग डिस्क्रिप्शन ओपन करना नहीं जानते हैं, कमेंट बॉक्स में जाइए और सबसे ऊपर हमारा कमेंट रहेगा, वहां पर इस पीडीएफ का लिंक रहेगा, आप क्लिक करके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में।